सांस लेना जीवन का सबसे सहज हिस्सा है, लेकिन जब हर सांस के साथ उठती लगातार और वो तेज खांसी, गले में खरोंच जैसी चुभन और बैठी हुई आवाज, जब सांस लेना भी एक चुनौती बन जाए, तो पेश है पारुल होम्यो लैब की स्पासिस्ट बीजे, एक शक्तिशाली एंटीटूसिव, डिकॉन्गेस्टेंट और एक्सपेक्टोरेंट जो श्वसन रोगों पर सीधा और स्थायी असर करता है। चाहे वह गले की असनीय खराश या सूखी खांसी हो, ब्रोंकाइटिस का खिंचाव या काली खांसी, वूपिंग कॉफ की समस्या हो, स्पासिस्ट बीजे ब्रोंकोस्पाज्म को शांत करता है और फेफड़ों को शक्ति देता है। बिना किसी साइड इफेक्ट के स्पासिस्ट बीजे खुलकर सांस ले, खुलकर जिए। पारुल होम्यो लैब, वर्षों का भरोसा। बेहतर श्वसन स्वास्थ्य के लिए एक विशेषज्ञ चुनाव, स्पासिस्ट बीजे।